हेलो गाइस, तो जैसा हमने लास्ट वीडियो में अपडेट किया था अपने रिव्यू में, अभी देखिए आप देख सकते हैं 1002 किलोमीटर कंप्लीट हो चुका है। और एक भाई का क्वेश्चन आ रहा था, कमेंट आ रहा था, वो बोल रहे थे कि मैंने जो लास्ट टाइम बताया था ना बाइक में कि हर बाइक का अलग कैरेक्टर होता है, अलग नेचर होता है। वो बोलते हैं कि भाई अगर हीरो उसको अच्छे से नहीं सॉल्व कर पा रही है तो आप उसका कैरेक्टर कैसे बता सकते हो। भाई मैं आपकी बात को समझता हूँ, मैं आपको एग्जाम्पल के लिए एक चीज़ समझाना चाहूँगा। अभी आप देख पा रहे होंगे, अभी हमारी बाइक जो है वो न्यूट्रल में है, ठीक है। और मैं ये मेरी भांजी है, मैं इसको बोलूँगा अभी स्टार्ट करने के लिए। स्टार्ट करना एक बार। देखिए बाइक स्टार्ट हो गया है, अभी न्यूट्रल में है। तो अभी न्यूट्रल में हम आपको एक बार इंजन का आवाज़ सुनाते हैं, उसको बोलूँगा रेव करने के लिए। रेव करो। ये न्यूट्रल में आपने आवाज़ सुन लिया है, किस तरह का आवाज़ आ रहा है। अभी जो है ना आपको मैं गियर में एक बार सुना करके दिखाता हूँ, ठीक है। तो अभी आप देख सकते हैं हमारी बाइक स्टार्ट हो चुकी है और 1 नंबर गियर में। अभी मैं इसको बोलूँगा एक बार गियर में रेव करने के लिए। धीरे धीरे रेव करो, करो। देखिए अभी आप आवाज़ सुन पा रहे होंगे। भाई जैसा आपने देखा, आवाज़ जो है ना वो जब गियर में बाइक जाती है तो इसकी वजह से आवाज़ बढ़ती है, क्योंकि जो चैन सिस्टम है ना उसका भी काफ़ी ज़्यादा आवाज़ आता है आपको। और हीरो ने जो है इसमें ईबीटी जो है ना वो लॉन्च किया था, तो उसकी वजह से भी आवाज़ बढ़ जाती है। मैं अपनी तरफ से कुछ बातें नहीं बोल रहा हूँ, आप इस बाइक को जब खुद से यूज करेंगे तब आपको समझ में आएंगी चीज़ें। दोस्तों मैं एक ही चीज़ बताना चाहूँगा, देखिए मैं कोई भी चीज़ें जो है ना अपनी तरफ से नहीं बोल रहा हूँ, जो मैं एक्सपीरियंस किया मैंने वही चीज़ आपको बताया, ठीक है। इससे पहले मैं पल्सर 125 यूज करता था, तो उस इंजन का भी ना कुछ इसी तरीके का नेचर था। जब वो आप सुबह सुबह स्टार्ट करेंगे, जब उसको फ्रेश मॉर्निंग में स्टार्ट करेंगे या पहली बार स्टार्ट करेंगे तो इंजन काफ़ी स्मूथ फील होता है। बट जैसे जैसे आप बाइक को थोड़ा सा रनिंग करेंगे, जब चलाएंगे 50 किलोमीटर 100 किलोमीटर, तो उसके बाद जो है ना बाइक में आपको थोड़ी सी जो है ना उसकी नॉइज़ लेवल है ना वो बढ़ जाती है, एनवेज लेवल जो होती है वो बढ़ जाती है, क्योंकि इंजन जो है ना वो पूरा मतलब प्रोसेस में होता है, इस वजह से आवाज़ आती है। तो उसको हम वही मैं आपको कहना चाह रहा था कि हर बाइक का अलग अलग कैरेक्टर होता है, बट जैसे ही बाइक ठंडा होता है ना तो फिर से वो बैक टू नॉर्मल आ जाता है। मैं बस यही चीज़ बता रहा था। बाकी आपको अगर ये चीज़ एक्सपीरियंस करना है तो उसके लिए आपको बाइक जो है ना चलाकर खुद से देखनी पड़ेगी। अगर आपके पास है तो बहुत बढ़िया है, उसमें इस चीज़ को एक्सपीरियंस कर सकते हैं। अगर आपके पास नहीं है तो आप जो है ना किसी के पास में अगर अवेलेबल है आपकी लोकेलिटी में तो आप उसको चला करके देखिए, एक दिन के लिए अपने पास रख करके देखिए। उसके बाद आप मुझे बताइए कि मैंने जो भी चीज़ें बताई हैं वो गलत इन्फॉर्मेशन था या सही था। बाकी अभी तक मेरी बाइक बहुत अच्छा परफॉर्म कर रही है और 1000 किलोमीटर्स जैसे जैसे पूरा हो रहा है, किलोमीटर्स चल रही हैं, मुझे ये भी एहसास हो रहा है, ये भी महसूस हो रहा है कि बाइक का परफॉर्मेंस भी थोड़ा और अच्छा हो रहा है, स्मूथनेस बढ़ रही है बाइक में, इंजन जो है ना वो फ्री हुआ है। तो इसी तरीके के अपडेट्स मैं आपको देता रहूँगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलेंगे, अभी कुछ दिनों से मैं वीडियो कंटिन्यूसली नहीं डाल पा रहा हूँ। बाकी अभी कुछ बड़े अपडेट्स आने वाले हैं, बड़े जो है ना हम चेंजेस करने वाले हैं बाइक में। जैसे हमने कुछ चीज़ें ऑर्डर की हैं अपने बाइक के लिए, तो वो आता है तो उसके ऊपर मैं वीडियो बनाऊँगा और कंटिन्यूस वीडियो रहेगी। अभी कुछ दिनों से तबीयत खराब थी और हमारा फेस्टिवल था छठ पूजा का, उसमें मैं बिजी था, इस वजह से वीडियोस कंटिन्यूस नहीं आ रही थी। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए